الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے عزیز بھائیو محترم دوستو اور بزرگو خطبے کے اندر جو قرآن کریم کی آیات پڑھی گئی ہیں یہ آیتیں وسوسوں کے متعلق ہیں۔ وسوسہ دل کے اندر پیدا ہو جاتا ہے بعض اوقات، اور ان وساوس کی وجہ سے بعض اوقات ہم پریشان بھی ہوتے ہیں، مختلف قسم کے وسوسے آتے ہیں، خیالات مختلف قسم کے ذہن کے اندر آ جاتے ہیں۔ جیسا کہ روایت کے اندر آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ اکرام آئے اور آ کر کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ذہنوں کے اندر وسوسے آتے ہیں اور ان وسوسوں کی وجہ سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ایمان باقی نہیں ہے۔ اور بعض صحابہ ان میں سے ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے عبادات کو چھوڑ دیا کہ جب ہمارا ایمان ہی نہیں ہے تو پھر ہمیں عبادت کرنے کا کیا فائدہ، تو ان وسوسوں کی وجہ سے انہوں نے عبادات کو بھی چھوڑ دیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، صحابہ نے عرض کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی کیا وسوسے آتے ہیں؟ کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت غلط قسم کے وسوسے آ جاتے ہیں۔ کہا کیا وسوسے آتے ہیں؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ذہنوں کے اندر یہ بات آتی ہے کہ یہ جو اتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی زمین ہے، اس کو بنانے والے اللہ تعالیٰ ہے، اور اسی طریقے پر ہمارے آسروں کے اوپر یہ جو آسمان ہے، اس پورے آسمان کو بنانے والے بھی اللہ تعالیٰ ہے۔ اور پھر ہمارے ذہن کے اندر یہ بات پیدا ہوتی ہے کہ اس آسمان پر چمکنے والے سورج، چاند اور ستارے، یہ تمام کے تمام اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیے ہیں۔ تو اب ہمارا ذہن اس سے آگے بڑھ کر کے یہ سوچنے لگتا ہے کہ جب ہر موجود چیز کا کوئی بنانے والا موجود ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کو کس نے بنایا؟ ہمارے ذہن کے اندر یہ وسوسہ پیدا ہوتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ سے عرض کیا کہ مجھے یہ بتلاؤ کہ جس وقت تمہارے ذہنوں کے اندر یہ وسوسہ پیدا ہوتا ہے، تمہاری کیا کیفیت ہوتی ہے؟ تو کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیفیت ہماری اتنی شدید ہوتی ہے کہ اس کے مقابلے میں ہم جل کر کوئلہ ہونا برداشت کر سکتے ہیں، اس وسوسے کو برداشت نہیں کر سکتے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذاک محض الایمان، کہ یہی تمہارے ایمان کے ہونے کی علامت ہے کہ تم اس وسوسے کا انکار کرتے ہو، اسے اپنے دل کے اندر جگہ نہیں دیتے ہو، یہی تمہارے ایمان کی علامت ہے۔ تو وسوسہ آ جانا بعض اوقات عقائد کے متعلق آ جاتا ہے، جیسا کہ اس روایت کے اندر ہمارے سامنے آیا کہ وسوسے آ گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تسلی دے دی اور انہیں یہ بتلا دیا کہ جب تمہارا یہ وسوسہ آ جائے اور تمہارے دل کے اندر یہ بات پیدا ہو جائے کہ یہ وسوسہ مجھے قبول نہیں ہے، یہ میرے ذہن کے اندر پیدا ہوا لیکن مجھے قبول نہیں، میں دل سے اس کو قبول نہیں کرتا، تو یہ تمہارے ایمان کی علامت ہے۔ علماء اکرام فرماتے ہیں کہ شیطان ڈاکہ وہاں پر ڈالتا ہے جہاں پر ایمان ہو، چور چوری وہاں کرتا ہے جہاں پر خزانہ ہو، سونا چاندی ہو، روپے پیسے ہو، تو چور وہاں جا کر چوری کرتا ہے، اور اسی طریقے پر شیطان اس جگہ پر جا کر ڈاکہ ڈالتا ہے جہاں پر ایمان کی دولت موجود ہو۔ تو ایمان ہوگا تو شیطان وسوسے ڈالے گا، اور یہ وسوسے ڈالنا یہ ایمان کے موجود ہونے کی علامت ہے، لہذا ان وسوسوں کی وجہ سے ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ اب حضرت
हंजला रदी अल्लाह ताला अन्हु है उनके मुतालिक आता है कि एक मौके पर उनकी मुलाकात सय्यदिना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु से हो गई। सलाम के बाद कहा हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कि हंजला क्या हाल है? का हालत बहुत बुरे हैं, मुझसे मत पूछो, नाफक हंजला, हंजला मुनाफिक हो गया है। तो हजरत अबू बकर ने कहा भाई ऐसी कौन सी बात हो गई कि तुम अपने आप को मुनाफिक समझ रहे हो, क्या हुआ? तो कहा कि बात यह है कि जब मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस के अंदर आकर के बैठता हूं तो मुझे ऐसी कैफियत तारी होती है कि गोया अपनी आंखों से जन्नत के बागात को देख रहा हूं, जन्नत की नेमतों से नेमतों को देख रहा हूं, लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से उठ करके चला जाता हूं तो ऐसा महसूस होता है ये कैफियत बाकी नहीं रहती। तो मुझे तो ऐसे लगता है कि ये मुंह का ईमान है, जाहिरी ईमान है, दिल के अंदर ईमान मौजूद नहीं, लिहाजा मैं मुनाफिक हो गया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हंजला हालत तो मेरी भी ऐसी है, मेरी भी कैफियत यही है कि जब मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठता हूं तो मुझे जन्नत की नेमतें नजर आती हैं, जन्नत के बागात नजर आते हैं, ईमान बड़ा मोजे मारता है, ईमान बड़ा उछलता है और ईमान बड़ी दूर तक हमें चीजें दिखलाता है, लेकिन जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से उठ जाते हैं तो फिर मेरी ये कैफियत बाकी नहीं रहती। कहा चलो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चलते हैं और जाकर इसका इलाज करवाते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लेते हैं। देखिए सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का ये अमल हमें इस तरह मुतवज्जे कर रहा है कि दीन के मामले में जहां कहीं मुश्किल का सामना करना पड़े तो फौरन उलमा इकराम से रुजू कर लो, फौरन उलमा इकराम से रुजू करो। ये सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की सुन्नत है कि हम फौरी तौर पर अपने मसाइल हल करने के लिए उलमा इकराम से रुजू कर लें। तो इसके अंदर हमारे लिए ये भी पैगाम है कि फौरी तौर पर ये दोनों सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस की तरफ चले और आकर के अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी कैफियत है और ये कैफियत हम दोनों की है, हम दोनों का यही हाल है कि आपकी मजलिस में बैठते हैं तो अपनी आंखों से जन्नत की नेमतें नजर आती हैं और आपकी मजलिस से उठ करके चले जाते हैं, हमारी ये कैफियत खत्म हो जाती है, गोया कि हमारे दिल के अंदर ईमान नहीं, जाहिरी तौर पर हम ईमान वाले हैं। तो ये हमें वसवसा आ गया, इसका इलाज कर दें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों हजरात से फरमाया कि तिलका बितिलका, कभी ऐसा होता है कभी ऐसा हो जाता है, कैफियत बदलती है तो हालात बदल जाते हैं। और फिर इनको एक मिसाल के जरिए से ये बात समझाई कि देखो समंदर के अंदर जो लहरें उठती हैं ये लहरें मद्दो जजर की वजह से उठती हैं, बादुकात समंदर के अंदर पानी एकदम मोजे मारता है और बड़ी बड़ी उसकी मोजे उठ रही होती हैं और पानी ऊपर की तरफ आ रहा होता है, जैसा कि आम तौर पर मई जून जुलाई इन महीनों के अंदर समंदर की कैफियत होती है। और फिर बादुकात ऐसा होता है कि समंदर के अंदर बिल्कुल सुकून आ जाता है, पानी की ये जो लहरें थी ये उठना बंद हो जाती हैं, बिल्कुल सुकून आ जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये पानी की ये जो कैफियत है ये मद्दो जदर की वजह से हो रही है, ऐसा नहीं कि जब मोजे आ रही है तो पानी के अंदर इजाफा हो जाता हो या जब मोजे बिल्कुल साकित हो जाएं तो समंदर का पानी कम हो जाता हो, ऐसा नहीं होता, बल्कि ये मद्दो जदर की वजह से इस तरह की कैफियत पैदा होती है। पानी वही होता है और उसके अंदर मद्दो जदर पैदा होता है तो वो मोजे मारने लगता है और मद्दो जदर की कैफियत खत्म होती है तो उन लहरों के अंदर सुकून आ जाता है। तो तुम्हारे दिलों की भी यही कैफियत है कि जब मेरी मजलिस के अंदर बैठते हो ईमान का तस्किरा होता है तो तुम्हारा दिल मोजे तुम्हारा दिल के अंदर ईमान मोजे मारता है और उसकी वजह से तुम्हें फिर ये जन्नत की नेमतें नजर आती हैं। देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरी तौर पर उनके इस मसले को हल कर दिया। तो ये वसवसे पैदा होना बादोकात ईमान के मुतालिक पैदा होते हैं और बादोकात अकायद के मुतालिक भी पैदा हो जाते हैं और बादोकात आम जिंदगी के अंदर भी हमें वसवसे मुख्तलिफ अंदाज से घेर लेते जिनके अंदर गुनाह का जज्बा बादोकात दिल के अंदर पैदा हो गया। अब वसवसा पैदा हो रहा है कि मैं इस गुनाह को कर लूं, मैं इस गुनाह को कर लूं, मैं इस गुनाह को कर लूं, ये वसवसा दिल के अंदर बार बार पैदा हो रहा है। तो ऐसे मौके पर क्या करना चाहिए? और उलमाए किराम फरमाते हैं कि गुनाह करने का जज्बा जब दिल के अंदर पैदा हो जाए तो फौरी तौर पर अपने आप को किसी दूसरे काम के अंदर मसरूफ कर लो, अपने आप को फारिग मत रखो, किसी काम के अंदर अपने आप को मसरूफ कर लो तो उसकी वजह से तुम्हारे दिल से ये वसवसा खत्म हो जाएगा। और दिल के अंदर अगर किसी के वसवसा पैदा होता है और उस वसवसे के मुताबिक वो गुनाह सर अंजाम नहीं देता तो उसकी कोई पकड़ नहीं है। अगर सिर्फ दिल के अंदर गुनाह करने का जज्बा पैदा हुआ, दाइया पैदा हुआ, लेकिन इसने उसके ऊपर अमल नहीं किया तो इस पर कोई पकड़ नहीं है।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया कि तजावजा अन उम्मती मा वसवसत फी सुदूरिहा, कि जो इंसान के दिल के अंदर वसवसा पैदा होता है अल्लाह ताला ने उस वसवसे पर पकड़ को माफ कर दिया है, यानी कोई पकड़ इस वसवसे की नहीं है कि जो ख्याल दिल के अंदर पैदा हो जाए, इल्ला ये कि ये उसके मुताबिक अमल कर ले। चोरी करने का इसके दिल के अंदर जज्बा पैदा हुआ और इसने चोरी नहीं की तो कोई पकड़ नहीं है, लेकिन चोरी कर ली तो अब इसको चोरी करने का गुनाह मिल जाएगा। बदकारी करने का जज्बा दिल के अंदर पैदा हुआ लेकिन जब तक इसने उसके ऊपर अमल ना किया इसकी पकड़ नहीं होगी, जहां इसने उसके ऊपर अमल कर लिया तो इसकी पकड़ हो जाएगी। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादे इरशाद फरमाया कि दिल के अंदर जो जज्बा पैदा हो गुनाह करने का और ये उसके ऊपर अमल ना करे तो इस पर कोई पकड़ नहीं है। तो अगर गुनाह का जज्बा दिल के अंदर पैदा हो जाए तो ऐसे मौके पर उलमाए किराम फरमाते हैं कि अपने आप को किसी काम के अंदर मसरूफ कर दे, किसी और काम के अंदर मसरूफ हो जाए ताकि ये गुनाह करने का जो ख्याल है ये हमारे दिल से दूर हो जाए और हमारे दिल के अंदर दूसरी चीजें आ जाएं। एक तीसरी चीज है इन्हीं वसवसों की, तीसरी सूरत यह है जो आम तौर पर जिसका सामना हम करते हैं और उसकी वजह से हम परेशान भी होते हैं कि जिस वक्त हम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो हमारे दिल के अंदर वसवसे आते हैं। नमाज के लिए जिस वक्त खड़े होते हैं तो हमारे दिलों के अंदर वसवसे आते हैं, मुख्तलिफ किस्म के आ जाते हैं। कभी अपने बीवी बच्चों का जहन के अंदर घूम रहा है, हम नमाज के अंदर यहाँ खड़े हुए हैं। कभी कारोबार के मुतालिक बात चल रही है अपने जहन के अंदर और हम नमाज के लिए मस्जिद के अंदर खड़े हुए हैं। तो ये कैफियत हम पर आम तौर पर तारी होती है और बादोकात हम इन वजूहात की वजह से परेशान भी हो जाते हैं। एक इमाम साहब थे, उन्होंने नमाज पढ़ाई, सलाम फेरा तो एक मुक्तदी खड़ा हुआ, जोहर की नमाज थी। कहा कि इमाम साहब आपने तीन रकातें जोहर की पढ़ाई हैं। इमाम साहब ने कहा नहीं भाई हमने चार पढ़ाई हैं। मुक्तदियों से पूछा, मुक्तदियों ने कहा हजरत आपने चार रकातें पढ़ाई हैं, अभी अकेला खड़ा हो गया। नहीं जी आपने तो तीन रकातें पढ़ाई हैं। कहा भाई तेरे पास क्या दलील है कि हमने तीन पढ़ाई हैं, सब कह रहे हैं चार पढ़ाई हैं। तो कहने लगा कि बात यह है कि मैं चार दुकानों का मालिक हूं और हर रकात के अंदर अपनी एक दुकान का हिसाब करता हूं। अभी मैंने तीन दुकानों का हिसाब किया था, आपने सलाम फेर दिया, तो लिहाजा आपने तीन रकातें पढ़ाई हैं, चार नहीं पढ़ाई हैं। तो ऐसा भी होता है हमारे साथ, आम तौर पर यह कैफियत होती है कि हम नमाज तो यहां पर पढ़ रहे हैं लेकिन हमारा जहन और ख्याल कहीं और होता है। कहीं बीवी बच्चों के अंदर घूम रहे हैं, कहीं हम कारोबार के अंदर घूम रहे हैं, और कभी हम बाजार के अंदर घूम रहे हैं, कभी अजीज वकारिब रिश्तेदारों में घूम रहे हैं और नमाज अदा कर रहे हैं। और इस कैफियत के अंदर बादोकात हम मायूस और परेशान हो जाते हैं। भाई ये वसवसा कौन डालता है? कौन डालता है? शैतान डालता है। सूरह नास के अंदर अल्लाह ताला ने यही फरमाया ना कि ये शैतान तुम्हारे दिलों के अंदर वसवसा डालता है। और वसवसा वो क्यों डाल रहा है, क्यों डाल रहा है? दिल के अंदर ईमान मौजूद है, दिल के अंदर ईमान मौजूद है तो वसवसा डाल रहा है ना। तो इसलिए परेशान नहीं होना चाहिए कि हमारी ऐसी नमाज पढ़ने का क्या फायदा। भाई ये तफक्कुरात तो आएंगे, हमारी जो जिंदगी है मसरूफ है। एक आदमी है बिल्कुल फारिग, रिटायर्ड हो गया, अपनी जिंदगी आखिरी मरहले के अंदर गुजार रहा है, उसके नमाज पढ़ने में और एक आदमी के एक जवान आदमी के नमाज पढ़ने में बहुत फर्क होगा। जो बिल्कुल फारिग और बूढ़ा आदमी होगा अजान होते ही मस्जिद के अंदर होगा और फिर नमाज पढ़ के सबसे आखिर के अंदर मस्जिद से बाहर निकलेगा, ये अलग कैफियत है, उसे बिल्कुल फुर्सत मिली है। इसकी नमाज की कैफियत के अंदर और एक आम आदमी की नमाज की कैफियत के अंदर फर्क होगा। एक आम आदमी जो मेहनत मजदूरी करता है, कमाता है, लड़ाई झगड़ों के अंदर पड़ा हुआ है, घर के मसाइल के अंदर पड़ा हुआ है, अब जब यह आके नमाज पढ़ेगा तो इसकी कैफियत में और फारिग और रिटायर आदमी की नमाज की कैफियत के अंदर फर्क हो जाएगा। फर्क यही होगा कि ये वसवसों के दरमियान अपनी नमाज को पढ़ेगा। तो इन वसवसों के आने पर हमें परेशान नहीं होना चाहिए कि ये वसवसे आ गए, अब हमारा नमाज पढ़ने का क्या फायदा। आमतौर पर हम ये सोचने लगते हैं बादोकात कि जी अब तो वसवसे आ रहे हैं, हम तो यहाँ होते ही नहीं है, बस हमारा जिस्म यहाँ होता है, हमारी रूह तो कहीं और घूम रही होती है, तो ऐसी इबादत करने का क्या फायदा। ऐसी इबादत करने का फायदा मौजूद है, हमें ये इबादत करते रहना चाहिए। अलबत्ता हमें ये जो वसवसे आ रहे हैं इन वसवसों का हमें इलाज करना चाहिए। ये जो नमाज के दौरान हमें वसवसे आ रहे हैं इन वसवसों का हमें इलाज करना चाहिए और इनकी वजूहात को तलाश करना चाहिए कि क्या वजूहात हैं कि हम नमाज के अंदर खड़े हुए हमें वसवसे आ रहे हैं, इसकी वजह क्या है। उन वजूहात को तलाश करना चाहिए ताकि उसका सद्देबाब हो सके।
इसके अंदर सबसे अहम चीज ये है कि जिस वक्त हम वजू करें तो वजू को एहतमाम के साथ करने वाले हों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतें हैं उन सुन्नतों के मुताबिक वजू करने वाले होंगे तो नमाज के अंदर वसवसों से महफूज हो जाएंगे, एक चीज। और दूसरी चीज यह है कि इसकी प्रैक्टिस हमें करनी है कि हम जिस वक्त नमाज के अंदर खड़े हों और हमें वसवसा आ जाए, जैसे ही वसवसा आए हम अपने जहन को दूसरी तरफ ले जाएं कि मैं नमाज पढ़ रहा हूं, अल्लाह ताला के सामने खड़ा हुआ हूं, अल्लाह ताला के दरबार में हूं, अकेले नमाज पढ़ रहे हैं, वसवसे आ रहे, तो हमें चाहिए कि हम जो नमाज की अंदर तिलावत कर रहे हैं थोड़ा सा आवाज से पढ़ने लगे, थोड़ी सी आवाज को अपनी बुलंद कर लें, इतनी नहीं कि पूरी मस्जिद के अंदर या पूरे घर के अंदर आवाज गूंज रही है, बस कम से कम इतनी आवाज कर लें कि वो आवाज हमारे कानों तक आ जाए। तो इसकी बरकत से जो वसवसे हमारे जहनों के अंदर पैदा होते हैं ये वसवसे आना बंद हो जाएंगे। इमाम साहब के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं फिर भी ये वसवसे आ रहे, तो हमें चाहिए कि नमाज के अंदर इमाम साहब जो किरात कर रहे हैं उस किरात की तरफ हम तवज्जो ले जाएं अपनी, कि इमाम साहब क्या अल्फाज अपनी जबान से अदा कर रहे हैं। और दूसरी चीज इस मामले के अंदर अहम यह है कि हम इस बात की थोड़ी सी तवज्जो के साथ अपने आप को इस बात का पाबंद बनाएं कि नमाज के अंदर कुरान करीम का जो हिस्सा पढ़ा जाता है कम अज कम हमें उसका तर्जुमा आना चाहिए, कम अज कम उसका तर्जुमा आना चाहिए कि इमाम साहब जब कुरान करीम की तिलावत नमाज के अंदर करें और सूरह फातिहा पढ़ रहे हों तो हमें पता होना चाहिए कि इस सूरह फातिहा के अंदर अल्लाह ताला हमें क्या पैगाम दे रहे हैं। जब इमाम साहब सूरह फातिहा पढ़ रहे हो साथ साथ हम अपने जहन के अंदर उसके तर्जुमे को घुमा रहे हो, तो जब हम ये कैफियत पैदा कर लेंगे और तर्जुमे के अंदर गौर व खोज करना शुरू कर देंगे तो हमें वसवसे आना खुद ब खुद बंद हो जाएंगे। हमें कुछ पता ही नहीं है, बस एक आदत हमने बना ली है कि नमाज पढ़नी है, ये आदत है और हम उसको अदा करते हैं तो ये वसवसे जहन के अंदर घूमते रहते हैं। तो इस आदत को हमें चाहिए कि हम अपनी इबादत बनाएं, वसवसों से पाक नमाज हमारी होनी चाहिए। सबसे पहले तो हम इस बात पे परेशान ना हो, दूसरे नंबर पर इसका इलाज करें। और इलाज क्या है कि हम उसके अंदर जो कुरान करीम की तिलावत कर रहे हैं ये आसन अंदाज पर तिलावत करने वाले हों, अकेले की नमाज में थोड़ी सी आवाज बुलंद कर लें कि किसी दूसरे को उससे तकलीफ ना पहुंचे, अपने कानों तक बस आवाज आ गई काफी है, तो थोड़ी सी आवाज को बुलंद कर लें और साथ साथ उसके तर्जुमे को सीखने की कोशिश करें। कम अज कम दर्जा यह है कि हमें सूरह फातिहा का तर्जुमा तो अजबर आता हो कि सूरह फातिहा के अंदर अल्लाह ताला हमसे क्या हमें क्या पैगाम दे रहे हैं। तो जब हम इमाम साहब के पीछे नमाज के अंदर खड़े होंगे और फिर इमाम साहब सूरह फातिहा पढ़ेंगे तो हमारे जहनों के अंदर खुद ब खुद इसका तर्जुमा चलना शुरू हो जाएगा कि अल्लाह ताला इस आयत में ये फरमा रहे हैं, इस आयत के अंदर ये फरमा रहे हैं, इस आयत के अंदर ये फरमा रहे हैं। तो जहन के अंदर और दिल के अंदर जो वसवसे पैदा होते हैं ये वसवसे आना खुद ब खुद बंद हो जाएंगे। मुश्किल काम तो नहीं है, आसान काम है, थोड़ा सा मेहनत की जरूरत है। छोटी छोटी सी आयतें हैं, कम अज कम सूरह फातिहा और कम अज कम वो सूरतें कि जो हम नमाज के अंदर खुद तिलावत करते हैं उनका तर्जुमा हमें कम अज कम आना चाहिए ताकि अल्लाह ताला के साथ हमारा एक ताल्लुक कायम हो जाए और जो इबादत अल्लाह ताला ने हमसे तलब की है उस इबादत की तरफ हम जाए। कि अल्लाह ताला ने ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस जिब्राइल के अंदर फरमाया कि अंतअबुदल्लाह का अन्नक तराह फइल्लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, कि अल्लाह ताला की इबादत इस तरह करो कि गोया तुम अपनी आंखों से अल्लाह ताला को देख रहे हो। और अगर ये कैफियत पैदा नहीं होती तो फिर सबसे अदना दर्जा यह है कान्नकतरा के अल्लाह ताला को अगर तुम नहीं देख पा रहे तो ये जहन के अंदर बिठा लो कि अल्लाह ताला तो तुम्हें देख ही रहा है। तो ये कैफियत जो है कि अन्नकतरा के ऐसे इबादत करो कि तू अल्लाह ताला को अपनी आंखों से देख रहा है, ये कैफियत उसी वक्त पैदा होगी कि जब हम कुरान करीम के तर्जुमे को समझ लेंगे। कुरान करीम का हमें तर्जुमा आता होगा तो गोया कि हम ऐसे होंगे जैसे अल्लाह ताला हमसे हम कलाम है, अल्लाह ताला हमसे बातें कर रहे हैं। तो नमाज के अंदर ये जो नमाज की जो चाशनी है, नमाज के अंदर जो मिठास है और नमाज का जो मजा है ये हमें हासिल हो जाएगा। आज तो हम घड़ी देखते हैं जी इमाम साहब ने आज बड़ी लंबी नमाज पढ़ाई है और बड़े परेशानी के अंदर पढ़ जाते हैं, हालांकि सबसे अच्छा वक्त वो है कि जो मस्जिद के अंदर नमाज के अदा करते हुए हमारा गुजरता है और हम उसी के अंदर परेशान होते हैं। और इस परेशानी का सबब यही है कि हम कुरान करीम के तर्जुमे को समझते नहीं है। हम इसको समझने लगेंगे तो हमारे दिल के अंदर खुद पैदा हो जाएगा ये ख्याल कि आज तो आज इमाम साहब ने बड़ी हल्की नमाज पढ़ी है, बहुत थोड़ी सी नमाज के अंदर क्याम किया है, बहुत थोड़ी सी कुरान करीम की तिलावत की है। हमारे दिल के अंदर खुद ब खुद ये शौक पैदा होगा कि इमाम साहब नमाज को लंबी पढ़ाया करें।
तो ये कैफियत कब पैदा होगी? जब हम कुरान करीम के साथ अपने ताल्लुक को मजबूत करेंगे, कुरान करीम के साथ अपने ताल्लुक को उस्तवार करेंगे, कुरान करीम को अच्छे अंदाज पर पढ़ना सीखेंगे और कुरान करीम के तर्जुमे मफाहीम और मतलब को समझने की कोशिश करेंगे, तब ये कैफियत हमारी नमाज के अंदर पैदा हो जाएगी। तो खुलासा क्या है? खुलासा ये है कि नमाज के अंदर अगर हमें कोई वसवसे आते हैं तो इन वसवसों की वजह से हमें परेशान नहीं होना चाहिए, बल्कि इन वसवसों का हमें इलाज करना चाहिए। और इलाज का तरीका हमारे सामने आ गया कि हम सबसे पहले वजू के अंदर एहतमाम करें, कि एहतमाम के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक हमारा वजू होना चाहिए, और फिर इसके बाद जब नमाज के अंदर आए तो नमाज के अंदर हमारा ताल्लुक अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ होना चाहिए, अल्लाह ताला के साथ होना चाहिए। जैसे ही कोई वसवसा आए हम फौरी तौर पर अपने आप को हाजिर कर लें, लाइन क्या कहते हैं, लाइन हाजिर, ऑर्डर करते हैं ना लाइन हाजिर हो जाओ, तो अपने आप को फौरी तौर पर लाइन हाजिर कर लें कि मैं तो अल्लाह ताला के सामने अल्लाह ताला के दरबार के अंदर खड़ा हुआ हूं। तो फौरी तौर पर जैसे ही ख्याल भटकने लगे, दुनिया की तरफ जाने लगे, घर की तरफ जाने लगे, बाजार की तरफ जाने लगे, मालो दौलत की तरफ जाने लगे, अपने ख्याल को फौरन वापस लेकर के आ जाए। थोड़े दिन की मेहनत और मशक्कत के बाद हमें नमाज का जो असल मजा और लुत्फ है वो हासिल होना शुरू हो जाएगा। अल्लाह ताला मुझे आपको कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।